और बताओ आप लोग, गाड़ी कैसी लग रही है भाई? सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। फिर आप लोगों का स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। आप लोग इंजन जो कि शॉर्ट्स में मैंने अपलोड किया था, हेड का नॉइज़ इसका आ रहा था काफ़ी ज़्यादा, तो अभी इसको लेके चलते हैं दुकान पे। कूलेंट निकालना है, इसको कूलेंट निकालते हैं और इसको लेके चलते हैं जल्दी से दुकान पे। कूलेंट भी निकल गया है, बस रेडिएटर निकाल के इसको डाउन करना है इंजन जल्दी से। अभी इंजन डाउन का प्रोसेस चल रहा है और देखो सब कुछ खोल वोल दिए, बस 2 बोल्ट बचा हुआ है, एक ये बचा है और एक ये वाला बचा है, तो इस दोनों को भी खोलते हैं। और देखो रेडिएटर निकल गया है, सब कुछ निकल गया है, बस ये 2 बोल्ट खोलते हैं, इंजन डाउन करते हैं, उसके बाद फिर दिखाते हैं आपको। Few moments later. देखो इंजन नीचे आ गया है और इसका हेड कवर खोला जा रहा है अभी, और देखो कवर खुल गया है। तो गाइस देखो अभी सिम का साइज काउंट किया जा रहा है, देखो ये 231 आ रहा है और ये है कुछ 7-8 सिम्स हैं। अगर बजाज का ले रहे हैं तो 2 मेजरमेंट के साथ आता है, मतलब अगर 2.24 है तो 2.26 आएगा, 2.28 आएगा, 2.30 आएगा, ऐसे आएगा। और अगर KTM का सिम्स रहेगा ओरिजिनल तो वो 4 पॉइंट के साथ आता है, अगर 2.24 है तो 2.28 आएगा, फिर 2.32 आएगा, ऐसे ऐसे आता है। तो अभी देखते हैं, मिलाते हैं और फिर दिखाते हैं आपको। तो सब कुछ सिम का सेटिंग हो चुका है और एक ही प्रॉब्लम कर रहा है, बस ये वाला जो सिम है 17 mm तक चल जा रहा है इसमें, इस वाले सिम में। तो इसका क्या करना है, अभी हम जा रहे हैं इसका सिम लाने के लिए। ये तीनों का सही हो गया है, इसमें 15 mm जा रहा है, थोड़ा सा हल्का टाइटली जा रहा है, 17 नहीं जा रहा है इन दोनों में। और इसमें जो mm तक जा रहा है 10 mm नहीं जा रहा है। तो ये सिम अभी हम लोग जा रहे हैं लाने के लिए। तो यहाँ सिम रगड़ने का जुगाड़ चल रहा है और यही वाला सिम लेके आए हम। वो जो चाहिए था वो सिम नहीं मिला है, तो चाहिए था 244 250 का, तो ये मिला है 316 का, तो इसको भी भरपूर रगड़ना पड़ेगा। और ये निंजा टेक्निक है रगड़ने का। देखो भाई रगड़ रहे काफ़ी तगड़ा, बाइक के लिए हार्ड वर्क। चेक वेक हो रहा है कि 1 mm की वजह से थोड़ा सा भी गड़बड़ ना हो, वरना भाई 1 mm की वजह से ये गाड़ी अंदर आएगा, इंजन अंदर आएगा और मैं जाऊंगा घर का। वही प्रॉब्लम हुआ जो हुआ था इसके पहले। अब ये एक गैराज में जा रहा है, अब कल ही हो पाएगा, क्योंकि देखो भाई पूरा रात हो गया है, एक ही की वजह से बस थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जा रहा है। अब देखो कल होगा, कल हम जाएंगे फिर से एकदम एक्यूरेट साइज का सिम लेके आएंगे। और लास्ट ऑप्शन वही है। तो देखो गैराज में आ गया है बाइक। डे फर्स्ट में तो भाई जितना कोशिश था उतना कर चुके, बट नहीं पॉसिबल हुआ। तो गाइज मिलते हैं आपसे डे सेकेंड में। Years later. डे 2 में ये पता चला है कि इसका जो लॉक है वो लॉक ख़राब है। देखो ये दिख नहीं रहा है अच्छे से, और ये दोनों का लॉक सही है, ये दोनों का लॉक ख़राब है। तो अभी ये दोनों का ऊपर का जो लॉक है वो लाना पड़ेगा। वॉल का प्रॉब्लम है थोड़ा सा, लेकिन इसका ये लॉक चेंज करना पड़ेगा। बिना लॉक चेंज किए ये प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होने वाला है। तो इसको सही करते करते तो हालत ख़राब हो जा रहा है। अभी हम गोरखपुर से सुबह आए थे सिम लेके, 3 सिम लेके आए थे। तो फिर क्या प्रॉब्लम हुआ कि ये चीज़ जो देख रहे हो, ठीक है, मैं बता रही हूँ, ये ख़राब हो गया था, जो इसका गार्ड वर्ट होता है। तो देखो भाई अभी ये 2 सही था, ये 2 नया लाए हम, तो ये 2 लग गया इसमें। और अब सिम उम इसमें डालते हैं, फिर देखते हैं साइज वाइज क्या है क्या नहीं, उसका फिर दिखाते हैं आपको। One eternity later. तो ये है डे 3, और डे 3 में क्या है कि हम लोग हेड खोल लिए थे भाई, क्योंकि सिम सेटिंग नहीं हो रहा था। तो आपको पुराना वॉल दिखाते हैं। देखो भाई ये है पुराना वॉल, ये बेंड हो गया पूरे तरीके से। ये वॉल खरीद के लाए हैं, इंटेक वाला वॉल है 390 का। देखो तो ये देखो भाई दिख रहा हो अगर आप लोग को, तो साइड में देखो हल्का सा कट बना हुआ है यहाँ पे। तो भाई कट लगा हुआ था वॉल, इसलिए बेंड हो गया था। तो बेंड होने की वजह से सिम का साइज एकदम एक्यूरेट नहीं आ रहा था, कभी ज़्यादा हो जा रहा था, कभी ऊपर नीचे होने की वजह से। तो ये प्रॉब्लम क्रिएट कर फिर। सो गाइस तो चेक होने जा रहा है। ऑयल चारों में आ गया है। तो इसको कहते हैं एकदम सही तरीके से और सही काम चेक हुआ कर है। फिर चारों से एक में बार ऑयल आ फिलर चुका गेज है। डाला।
दिखाते हैं अगला फिलहाल और कसने के बाद गाइस इसको हम बांधेंगे उस बाइक में बांध के तुरंत उस घर में रख देंगे, चलाना नहीं है, बस रख देना। इस तरह हमारा काम होता है कंटिन्यू और हो जाता है पूरा और चलते हैं अंदर बाहर। बोल्ट वोल्ट टाइट हो रहा है, अभी कंप्लीट हो गया है। फिलहाल अब गाड़ी में चढ़ेगा तो वही स्टार्ट करके चेक करेंगे कि क्या आवाज़ आ रहा है इसका। पूरा फॉग पड़ा हुआ है और रात के कितने बज रहे हैं दिखाओ, 9-10 हो रहे हैं देखो। बल्लू तुम्हारे दिल में यार। तो अभी इतना रात तक पूरा काम हो रहा करो। तो भाई आवाज़ चेक करो, काफ़ी बढ़िया आया है आवाज़। भाई ये चौथी बार इंजन उतारे थे हम और 3 दिन लगा, कम से कम 3 दिन का प्रोसेस था। सबसे ज़्यादा मेहनत इनकी वजह से हुआ। भाई यही है दुकान और नंबर देखो वहाँ पे लिखा हुआ है। गाड़ी अब अंदर लगाते हैं। फिलहाल रात भी देखो कितना हो गया। सो गाइस आप लोग से मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय। तो गाइस तो आज है डे 4 और अभी हम स्टार्ट करके आपको अच्छे से आवाज़ सुना देते हैं। और बताओ आप लोग गाड़ी कैसी लग रही है भाई। तो आवाज़ इसका डन हो चुका है और ये जो टेंशनर था ये भी मैं चेंज कर चुका हूँ। आप लोग को शॉर्ट में वीडियो देखने को मिल जाएगा इसके ऊपर। तो अभी मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ। न्यूट्रल है। तो भाई आवाज़ चेक करो, आप लोग देख लो भाई, आवाज़ चेक करो एकदम भाई हल्का सा भी आवाज़ नहीं आ रहा है। देख लो भाई एकदम कंपनी से एकदम आता है वैसे एकदम आवाज़ आ रहा है।